चलो भाई हम लोगों ने डिएड़ साल वेट कर लिया फ्रीफार अन्बैन होने का लेकिन अब इंतिजार की घड़ी खतम क्यूंकि हमारा फ्रीफार जस्ट पांच या फिर छे दिन के अंदर अन्बैन होने वाला है अब तुम लोग यहाँ पर प्लेश्टो पर अगर देख सकते हो फ्रीफार इंडिया की नेम से यहाँ पर गेम आ चुका है जोकी फ्रीफार ही esther, बस उसका नेम चेंज्ज किया गया है फ्रीफार इंडिया और यहाँ पर यह प्री ए्रइज़ेस्टर भी हो रहा है और तुमको पता है Free Fire इंडिया के brand ambassador कौन है MS Dhoni भाई मतलब सोचे यार हमारी Free Fire की audience कितनी ज़्यादत powerful होने वाली है मतलब की MS Dhoni की क्या ही fan following है और अब हमारी इंडिया में Free Fire का cringe बहुत ज़्यादा होने वाला जल्दी और जल्दी सभी यूट्यूवर्स की बल्ले बल्ले होने वाली है और सभी पिलियर्स की भी बल्ले बल्ले चलो ये सब चोड़ो 31 अगस्त को यूटूब पर Free Fire इंडियान ओफिसर चैनल पर Free Fire इंडिया से लेकर कुछ announcement भी हुआ है और सायद 21 या फिर 22 अगस्त को काफी सारे बड़े-बड़े क्रेटर जैसे अमित भाई यान गेमिंग बेज 99 अमित भाई मतलब अरे और भी सारे बहुत सारे क्रेटर्स आये थे बागस्त को मुंबई में उनको मिलवाया गया था और सायद इसी के लिए उनको बुलाया गया था वहाँ पर भाई मतलब मैं तो यार इतना खुस हूँ कि मेरे मुंसे कुछ भी निगलता जा रहा है यार अब देखो जो फ्री फार इंडिया हमारे इंडिया में आने वाला है वो फ्री फार से थोड़ा बहुत डिफ्रेंट होगा जैसे फ्री फार मोहता था रेड डेमेज यहाँ पर होगा औरेंज डेमेज एंड बहुत सारे मतलब थोड़े थोड़े छोटे छोटे चेंजिस किये जाएंगे अब तो यार हमको free fire max की जगुरत ही नहीं है भाई हमारा खुद का free fire इंडिया आने वाला है गर्ब से कहो भाई अब हमारी इंडिया में टूनमेंट होंगे e-sports टूनमेंट होंगे छोटी छोटी टूनमेंट, बड़े बड़े टूनमेंट सब कहें टूनमेंट होंगे भाई सभी पिलर्स खेलेंगे सभी आंगे बढ़ेंगे, सभी पैसे कमाएंगे सभी सब कुछ करेंगे तो बस अब तुम लोग 5 दिन का वेट कर लो यानि 5 सेप्टेमबर तक का हमारा free fire हमारे हाथों में होगा तो इसी बात में free fire हमारे होने वाला है तो वीडियो को like करो, channel को subscribe करो वीडियो को share करो, community post करो कहीं पर भी share करो, बस करो चलो अब मिलते हैं किसी new वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और comment box बता देना तुम कितने खुस हो मैं इतना खुस हूं देखो